लाइटिंग अरेस्टर जिसे सर्ज अरेस्टर भी कहा जाता है, ये आपको ट्रांसमिशन लाइन, जनरेटिंग स्टेशन, सब स्टेशन लगभग हर एक जगह देखने मिलेगा जहां पे बड़े बड़े इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट हम यूज कर रहे होते हैं। इसे जनरली जो है फेस टू ग्राउंड कनेक्ट किया जाता है और सब स्टेशन की अगर हम बात करें तो ये पहला इक्विपमेंट होता है जिसे हम कनेक्ट कर रहे होते हैं। जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा है, ये आपको लाइटनिंग से जो है प्रोटेक्शन दे रहा होता है। लाइटनिंग बेसिकली एक तरह का आपका हाई वोल्टेज करंट होता है। जब आपके बादल से ग्राउंड में वो डिस्चार्ज हो रहा होता है, अगर वो आपकी ट्रांसमिशन लाइन पे गिर जाता है तो कंडक्टर का जो वोल्टेज और करंट है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो अगर ये हाई वोल्टेज वाली जो करंट है अगर वो ट्रांसफार्मर में जाता है या किसी भी अदर इक्विपमेंट में जाता है